Welcome back, dear students. Now we come to the next topic of the first chapter of plus two class, reproduction in organism. Kal humne, in the previous chapter, we have studied about the external fertilization, internal fertilization, and today we will study the post-fertilization events. Jaisa ki maine tumhe pehle bataya tha, sexual reproduction mein hum तीन इवेंट्स पढ़ते हैं और यू कैन से द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैन बी डिवाइड इनटू थ्री इवेंट्स दैट इज प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स हमने पढ़ा था गैमेटोजेनेसिस एंड ट्रांसफर ऑफ गैमेट्स देन देर वाज फर्टिलाइजेशन इन विच वी हैव स्टडी फ्यूजन ऑफ द गैमेट्स दैट मे बी एक्सटर्नल दैट मे बी इंटरनल एंड नाउ वी विल स्टडी अबाउट द पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स सो इवेंट्स इन द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ जायगोट जायगोट के बनने के बाद जो भी उसमें चेंजेस होते हैं दे आर कॉल्ड पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स फॉर्मेशन ऑफ डिप्लॉयड जायगोट इज यूनिवर्सल इन ऑल द सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म जितने भी ऑर्गेनिज्म सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं जायगोट उनमें जरूर बनता है दैट इज यूनिवर्सल एंड इट इज द फर्स्ट सेल आई हैव अर्लियर ऑल्सो टोल्ड यू दैट नेम द फर्स्ट सेल फॉर्म द in the sexually reproducing organism and the first cell is the zygote in the sexually reproducing organism this is the question which is usually asked you must learn it or write it every sexually reproducing organism including human being life start as a single cell called zygote life start as a single cell zygote is vital link it is a vital link that ensure continuity of species from one generation to next generation so next topic is define embryogenesis embryogenesis kya hai zygote se organism jab banta hai jo bhi usme changes hote hain the whole process is called embryogenesis the process of development of embryo from the zygote is called embryogenesis during embryogenesis zygote undergoes cell division it is usually mitosis which give rise to mass of cells and then mass of cells undergo cell differentiation means suppose a zygote is formed and zygote suppose this is a zygote it undergo division cell divisions the cell division it is mitotic division mitotic means the equational division the number of chromosome remain same as in the parent cell agar iske andar maan lo human zygote hai 46 chromosome hai 46 Each and every cell will contain 46 chromosome. Sometime it is also called fragmentation. Fragmentation because cell size goes on decreasing. Cell का size छोटा होता चला जाता है. Suppose मैं तुम्हें एक example बताता हूँ. Hen egg सबने देखा. Hen egg actually that is the zygote, single cell. But in that the division take place and cell size decreases until unless it will not gain the characteristic size of the hen cell hen ki jo cell ka characteristic size hai jab tak wo gain nahi kar leta egg ke andar tab tak wo mitotic division hoti rehti hai equational division hoti rehti hai it is called cleavage bolte hain now these cells undergo differentiation what is differentiation in the mass of cell each and every cell is same similar in nature now they start to become different suppose it will give rise to legs it will give rise to eyes so they become different from each other that is why the word differentiation yani they undergo differentiation they start to get specialization and start to differ from each other the name is given differentiation cell differentiation now next topic that is oviparous and viviparous animals what are oviparous and viviparous animals oviparous animals
आर दोज एनिमल्स विच ले द एग्स, जो एग ले करते हैं, दे आर कॉल्ड ओवीपैरस एनिमल्स. द एग्स मे बी फर्टिलाइज्ड, फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ द बर्ड्स, बर्ड्स में जो एग होते हैं वो फर्टिलाइज्ड एग हैं, दे आर ऑल्सो दे मे बी कॉल्ड जाइगोट. हम उनको एग कह देते हैं बट दे आर एक्चुअली जाइगोट बिकॉज दे आर फर्टिलाइज्ड. फर्टिलाइज्ड एग इज कॉल्ड जाइगोट. एग्स मे बी अनफर्टिलाइज्ड, अनफर्टिलाइज्ड एग फॉर एग्जाम्पल इन फिशिज, दे प्रोड्यूस्ड अनफर्टिलाइज्ड एग विच गेट फर्टिलाइज इन द वाटर. सो दीज एनिमल्स आर कॉल्ड ओवीपैरस. फॉर एग्जाम्पल रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स ले फर्टिलाइज्ड एग कवर्ड बाई हार्ड कैलकेरियस शेल, उनके बाहर एक हार्ड कैलकेरियस शेल होती है. देन देर आर वीवीपैरस एनिमल्स. वीवीपैरस एनिमल्स आर दोज विच गिव बर्थ टू यंग वन, जो यंग वन को जन्म देते हैं. हिंदी में हम कह सकते हैं कि जो बच्चे को जन्म देते हैं, दे आर कॉल्ड, वो एग ले नहीं करते, वो बच्चे को जन्म देते हैं, दे आर कॉल्ड वीवीपैरस. फॉर एग्जाम्पल मेजोरिटी ऑफ मैमल्स, ज़्यादातर मैमल्स, मैमल्स की करेक्टरिस्टिक मैंने बताया था, विच बियर द मेमरी ग्लैंड, यानी मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड इनकी बॉडीज में होते हैं, एंड दे बियर द हेयर्स, उनकी बॉडी के ऊपर हेयर्स होते हैं, इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग. वाई आर ऑफस्प्रिंग ऑफ द ओवीपैरस एनिमल एट ए ग्रेटर रिस्क, एनसीईआरटी में पीछे क्वेश्चन है, एज कंपेयर टू ऑफस्प्रिंग ऑफ वीवीपैरस एनिमल्स. जो ओवीपैरस के ऑफस्प्रिंग हैं वो ज़्यादा रिस्क पर है, उनको ज़्यादा खतरा है एज कंपेयर टू जो वीवीपैरस के ऑफस्प्रिंग है. द रीजन इज क्लियर, द ओवीपैरस ऑर्गेनिज्म दे ले द फर्टिलाइज्ड एग, यानी उनके अंदर डेवलपमेंट बॉडी से बाहर होनी है, एंड एग एज वेल एज द डेवलपिंग ऑर्गेनिज्म जो हैच आउट होते हैं ऑर्गेनिज्म, दे आर वल्नरेबल टू प्रीडेटर्स. प्रीडेटर्स के लिए वो आसान भोजन है, दैट इज वाई देयर चांसेस ऑफ सर्वाइवल आर लेस. Hence, we say that they are at a greater risk. Whereas the viviparous organism, they give birth to young one, fully developed young one. ज़्यादातर mammals के अंदर young one जो है पैदा होता है तो वो उठ खड़ा होता है. So they are no, or otherwise the जो उनके parental care भी mammals के अंदर ज़्यादा है, इन viviparous organism उनके अंदर ज़्यादा है. So in viviparous animals, eggs are vulnerable to predators, whereas viviparous, because of proper embryonic care पर mother body में होती है, protection है, the chances of survival of young ones are greater. Dear students, there is a question in your book. Describe the post-fertilization changes in a flower. Flower के अंदर fertilization के बाद होने वाले changes के बारे में बताएं. अगर हम देखें in the flowering plant, angiosperms are flowering plant. मैंने प्लस वन में तुम्हें बताया था इन माय प्रीवियस लेक्चर्स दैट प्लांट्स आर कैटेगराइज इनटू फाइव कैटेगरीज, दैट इज एल्गी विच डू नॉट बियर द एम्ब्रियो, देन देर आर ब्रायोफाइट, एम्ब्रियो इज देयर बट दे डू नॉट बियर द वेस्कुलर टिश्यू, देन देर आर टेरिडोफाइट जिनमें वेस्कुलर टिश्यू होता है लेकिन सीड नहीं होते, देन देर आर जिम्नोस्पर्म विच बियर द सीड बट फ्लावर और फ्रूट आर नॉट प्रेजेंट, एंड लास्ट वन एंजियोस्पर्म विच बियर द फ्लावर्स एंड फ्रूट. सो इन फ्लावरिंग प्लांट्स एंजियोस्पर्म द जायगोट इज फॉर्म्ड इनसाइड द ओव्यूल. जायगोट इज फॉर्म्ड इनसाइड द ओव्यूल. ओव्यूल के अंदर जायगोट बनता है विच डेवलप इनटू एम्ब्रियो, और ये जायगोट एम्ब्रियो में डेवलप होता है इनसाइड द एम्ब्रियो सैक. After fertilization, ये हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में. After fertilization, the sepals, petals and stamens of the flower wither and fall off. Flower के अंदर चार पार्ट होते हैं, मैंने तुम्हें पहले बताया भी था, ये मैंने समझाया था तुम्हें. Green leaves are there which are called sepals, then colored leaves are there, ये red color में हमने दिखाई हैं, these are petals और ये stamens. ये तीनों पार्ट, सेपल, पेटल, स्टेमन, ये वीदर सूख जाते हैं और झड़ जाते हैं. ओनली पिस्टल रिमेन्स, और पिस्टल में ये जो ओवरी पार्ट है, दिस गिव राइज टू फ्रूट, और इस ओवरी के अंदर यहाँ पर ओव्यूल होता है विच गिव राइज टू सीड. सो हावर पिस्टल रिमेन्स अटैच्ड टू द प्लांट, द जायगोट डेवलप इनटू एम्ब्रियो एंड ओव्यूल इनटू सीड,
ओवरी डेवलप इनटू फ्रूट, और जो ओवरी है बाहर स्वोलन पार्ट वो फ्रूट में, विच डेवलप ए थिक वाल, और जो उसकी थिक वाल होती है उसको हम पेरिकार्प कहते हैं. समटाइम द क्वेश्चन इज आस्क्ड व्हाट इज पेरिकार्प, यू हैव टू राइट द वाल ऑफ द ओवरी इज कॉल्ड पेरिकार्प, और वाल ऑफ द फ्रूट इज कॉल्ड पेरिकार्प विच इज प्रोटेक्टिव इन फंक्शन. सो इट्स ओके डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट चैप्टर हमने कंप्लीट कर दिया है, तुमने इसको लिखना है और याद करना है. थैंक यू.